ये डेल का हमारे पास एक लैपटॉप आया हुआ है, इसमें साउंड का प्रॉब्लम था। हम लोग ये साउंड आईसी जो है रिप्लेस किए हैं, और ये देख पा रहे होंगे, ये हमने साउंड आईसी रिप्लेस किया है। साउंड आईसी का नंबर है ALC 3235 और इसमें आईसी तो जला ही जला है, बट बहुत सारे रजिस्टर और इसका डायोड भी साथ में जल चुके थे, क्योंकि हमने इसको प्रॉपर आपको दिखा रहे थे हम किस टाइप से मैंने इसको फिक्स किया। ये देख पा रहे होंगे आप, ये देख रहे हैं, ये तीनों डायोड भी शॉर्ट थे। उसके बाद ये इसकी जैक भी चेंज करनी पड़ी, और इसके सपोर्टिंग में जितने रजिस्टर थे वो भी शॉर्ट थे। ये अब प्रॉपर जो है हम लोग इसको रेडी कर चुके हैं, इसको चेक करते हैं।